हेलो गाइस, जैसे कि आप देख पा रहे हो नया वॉश बेसन लगा रहे हैं। काउंटर वॉश बेसन है और अपना ये सेरा कंपनी का वॉश बेसन है। ये काउंटर वॉश बेसन सेरा कंपनी का। जैसे कि आपको हम दिखाए वॉश बेसन, अब अंदर ले चलते हैं आपको वॉशरूम में। इसका काउंटर दिखाते हैं, जिस काउंटर के ऊपर ये वॉश बेसन रखा जाएगा। ये हमारा काउंटर है और काउंटर के साथ में ये इसमें खाने भी दिए हुए हैं सामान रखने के लिए। और यहाँ पर अभी इसको सेट भी तरीके से करना है। ये जैसे कि देख रहे हो खाने हैं ये हमारे सामान रखने के लिए, शैम्पू वगैरह, तेल तूल जो भी यूज में ले सकते हैं वो सारा सामान इसमें रख सकते हैं हम। ये अपना काउंटर है, ये वॉश बेसन का, ये अपना वॉश बेसन।